लगभग 18 से 35% लोग सूरज की रोशनी में छींकते हैं। इसे फोटिक स्नीज रिफ्लेक्स कहा जाता है। यह जेनेटिक कारणों से होता है। आमतौर पर लोग एक बार में 2-3 बार छींकते हैं। डोना ग्रिफिथ नाम की महिला ने लगातार 978 दिनों तक छींकने का विश्व रिकॉर्ड बनाया। छींकने के दौरान आंखें बंद होना एक रिफ्लेक्स एक्शन है जो हमारी आंखों को सुरक्षित रखने के लिए होता है। छींकने के दौरान हमारा दिल 1 सेकंड के लिए धीमा हो सकता है। छींक को रोकना आपके कानों और आंखों के लिए हानिकारक हो सकता है।